सिर्फ एक दाना पुरानी खांसी में राहत दे सकता है। क्या आप जानते हैं, एक छोटा सा मसाला पुरानी खांसी और गले की समस्या में बहुत काम आ सकता है। इसका नाम है कबाब चीनी। आयुर्वेद में इसे कई समस्याओं में उपयोग किया जाता है। कबाब चीनी के फायदे: खांसी और गले की खराश में मदद, पाचन तंत्र मजबूत करता है, सांस की समस्या में लाभ, इम्यूनिटी बढ़ाने में सहायक। इसे इस्तेमाल करने का तरीका: एक कबाब चीनी को पीसकर शहद के साथ दिन में एक बार लिया जा सकता है। अगर आपको ऐसी आयुर्वेदिक हेल्थ टिप्स पसंद हैं तो वीडियो को लाइक और फॉलो जरूर करें।